ढू ढू खरारे आम बर्तमान कम चलती ये आउटसाइड कामटा या आमको चूड़ान्त रूप देवा पड़ो। आपड़ देखु ये केमी तार मेटेरियाल कौन बर्तमान पूर्व अवस्था कौन आ फाइनाल हो गला या परवर्ती अवस्था देखिए भारी सुंदर लगे आखि। ये है प्लाटफर्मटा यहाँ को आम मेटेरियल आम कभर करूँ कम चलती जोरदार सब मेटेरियल पड़ी ये इन्स्ट्रुमेंट सब गदा है तेणु खरा हो मझे मझे वर्षा हो तथापि आम कम लगी जाइछू जमती हेल्ले कम को आम गोटे चूड़ान्त रूप देवा पड़ो। आपन को पर देखेबी या सुंदर दृश्यटा चलती ये पूर्व अवस्था। यहाँ लुहा फ्रेमिंग होता रखा है फेंसिंग हम